नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल आयुर्वेद भास्कर में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको जुकाम के कुछ घरेलू आयुर्वेदिक तरीके इस वीडियो में बताएंगे। कुछ लोगों की प्रकृति बिल्कुल नाजुक होती है और ज़रा सा मौसम में बदलाव होने पर या ठंडी हवा लगने पर शरीर पर सर्दी का प्रभाव नजर आने लगता है। कुछ लोगों की नाक बंद हो जाती है और कुछ को नाक से पानी आने के साथ साथ छींकें, बदन दर्द और कई बार बुखार भी हो जाता है। दोस्तों, जुकाम एक प्रकार का संक्रमण होता है जो एक व्यक्ति से दूसरे को भी लग सकता है। अगर आप शुरुआत में इसका उपचार ना करें तो जुकाम एक बड़ी स्वास्थ्य समस्या का रूप भी ले सकता है। इसकी वजह से नाक बहने के साथ साथ खांसी, बुखार, आंखों में जलन, गले में दर्द, शरीर में दर्द और बदन टूटने लगता है। इसकी वजह से शरीर में कई अन्य स्वास्थ्य समस्याएं भी कई बार पैदा हो जाती हैं। जुकाम होने पर ना तो हम बीमार ही होते हैं और ना ही अपने आप को पूरी तरह से हम स्वास्थ्य कह सकते हैं। आयुर्वेदिक घरेलू उपचार ही जुकाम की सबसे अच्छी दवाई होती है जो आपको बिना किसी दुष्प्रभाव के राहत पहुंचाती है। तो आइए इस वीडियो में जुकाम के कुछ घरेलू आयुर्वेदिक तरीकों के बारे में हम जानते हैं। दोस्तों, सबसे पहला तरीका है तुलसी पत्ता और अदरक। तुलसी और अदरक को जुकाम के लिए रामबाण औषधि माना गया है। इसके सेवन से जुकाम कुछ ही दिनों में ठीक होने लगता है। इसके लिए 1 कप पानी लेकर उसको गर्म कर लें। अब उसमें 5 से 7 पत्ते साफ करके तुलसी के डाल लें। इसके बाद अदरक लेकर उसके छोटे छोटे पीस करके इसमें डाल दें। कुछ देर तक उबलने दें और उसका काढ़ा बना लें। जब पानी जलकर आधा रह जाए तो उसे उतार कर रख लें। हल्का ठंडा होने पर धीरे धीरे उसको पी लें। यह नुस्खा जो है बच्चों और बड़ों दोनों के लिए कारगर है। आप इस नुस्खे का इस्तेमाल करके ज़रूर देखें। दोस्तों, दूसरा उपाय है पुदीना और कपूर। इसके लिए 10 ग्राम पुदीना, 3 ग्राम कपूर, 1 ग्राम इलायची का तेल, 3 ग्राम दालचीनी का तेल, 1 ग्राम लौंग का तेल ले लें। अब सबसे पहले सत पुदीना और कपूर को अच्छी तरह से मिक्स कर लें और 15 ग्राम अच्छी वैसलीन में इसको मिला लें। फिर अन्य सभी औषधियों को इसमें मिला लें और अच्छी तरह से मिक्स कर लें। अब आपका यह एक बाम बनकर बिल्कुल तैयार है। इस बाम की माथे पर सुबह शाम धीरे धीरे मालिश करें। आपका जुकाम केवल 2 दिन में ही ठीक हो जाएगा। आप इस बाम का प्रयोग हल्के बदन दर्द में या हल्के सिर दर्द में भी कर सकते हैं और यह बच्चों और बड़ों दोनों के लिए कारगर नुस्खा है। दोस्तों, इसके अलावा 200 ग्राम दूध में 2 चम्मच शुद्ध शहद डालकर गर्म कर लें और अब उसमें आधा चम्मच खाने वाला सोडा मिला दें। जुकाम के लिए इस दूध का सेवन सुबह शाम करें और कोई चद्दर या मोटा कपड़ा उठाकर रोगी को कुछ देर के लिए सुला दें। इससे रोगी को पसीना आएगा और वह कुछ ही देर में ठीक हो जाएगा। यह एक बहुत ही अच्छा नुस्खा है, आप इसका इस्तेमाल ज़रूर करें। दोस्तों, जुकाम के लिए हल्दी का प्रयोग भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है क्योंकि हल्दी में एंटीवायरल और एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं। इसके लिए 1 गिलास पानी या दूध लेकर उसको गर्म कर लें और फिर उसमें 1 चम्मच हल्दी का मिलाकर अच्छी तरह से मिक्स कर लें और सुबह शाम इसका सेवन करने से बच्चों और बड़ों दोनों को फ़ायदा मिलता है। बच्चों में अगर जुकाम की शिकायत हो तो उसके लिए जायफल सबसे सस्ता और सबसे आसान उपाय है। इसके लिए जायफल को किसी मिट्टी के बर्तन में घिसकर 1 चम्मच पानी में मिलाकर सुबह शाम देने से आराम मिलता है। जायफल को घिसकर नाक और माथे पर इसका लेप करने से भी तुरंत जुकाम से राहत बच्चों को मिलती है। इसके अलावा पीली सरसों के तेल की 2-2 बूंदें नाक में डालने से भी जुकाम में राहत मिलती है। तो दोस्तों, ये थे जुकाम से छुटकारा पाने के लिए कुछ आयुर्वेदिक घरेलू नुस्खे। आप इनमें से कोई भी नुस्खा इस्तेमाल कर सकते हैं। वीडियो को शेयर करना ना भूलें ताकि सभी को इसका लाभ मिल सके। दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। आप सभी को नमस्ते, जय हिंद।